मेरे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब तुम्हारे घर की बच्चियां बालिग हो जाएं तो इन्हें हया सिखाओ इन्हें पर्दा सिखाओ इन्हें खौफ खुदा सिखाओ इनके दिल में आखरत की याद और मोहब्बत पैदा करो अगर इस दौर में बच्ची बालिग होने के बाद तुमने अगर इन्हें हया और पासदारी नहीं सिखाई इन्हें गुनाह से नफ़रत और नेकियों से मोहब्बत करने का सलीका नहीं सिखाया तो इनसे बालिग होने के बाद जितने गुनाह होंगे ये सब माँ बाप के भी खाते में लिखे जाएंगे और इनसे भी क़यामत के दिन हिसाब लिया जाएगा मैं आपसे पूछना चाहता हूँ ये हमारे दौर का आलमिया है मुसलमान घर के बच्चे जब बालग होते हैं तो उन्हें होटलों पर और तमाम तरह के कामों में लगा दिया जाता है पैसा कमाने के लिए लेकिन जब हमारे घरों की बच्चियां बालिग होती हैं तो उन्हें स्कूलों में कॉलेजों में भेजा जाता है और वो गैर मुस्लिमों और काफिरों के साथ बैठ के दुनियावी तालीम हासिल करती हैं मैं आपसे बड़े मोहब्बत से पूछना चाहता हूँ हमारे दीन ने मर्द और और औरत को एक साथ मस्जिद में नमाज़ पढ़ने से मना फरमा दिया है फिर ये कौन सी सोच मुसलमानों के अंदर पैदा हो गई कि वो अपने घर की बच्चियां काफिरों के साथ बैठा दिया पढ़ाने के लिए फिर कल वो बच्ची अगर मर्तद हो जा रही है या गैरों के हाथ में हाथ डाल के घूमती है या मुर्तद और काफिर के जो है फेवर में चली जाती है तो इसका जिम्मेदार कौन होगा एक तो उसने इस्लाम से रू की दुनिया बर्बाद हुई ईमान सीने से निकल गया और इसी आलम में अगर मौत आई तो फमा वाहु जहन्नम, फिर उसका ठिकाना जहन्नम बनेगा लेकिन ये मुसलमान घर की बच्ची का अगर रवैया इस जानब जा रहा है काफिरों की जानिब ये मायल हो रही हैं तो गलती ये दौरे हाजिर के मुसलमानों का है इनके माँ बाप का है आखिर तुम अपनी बच्ची को दुनिया की डिग्री हासिल करा के साबित क्या करना चाहती हो अगर तुमने अपने बच्ची को दीन दिया होता अल्लाह का खौफ दिया होता हुजूर की मोहब्बत सिखाई होती इसके गोद से मर्द मुजाहिद नेक और सवाल पैदा होते लेकिन तुमने दुनिया की तालीम दी और आज नतीजा क्या है दुनिया में उन्होंने अपनी ज़िंदगी को जहन्नम बना लिया है जो हाल आज मुसलमानों के घर के हैं अल्लाह तबारक ताला इस कौम को समझ ऐता फ़रमाए